दोस्तों मेरा नाम है जमाल खान और ये है महिंद्रा XUV 500 W6 मॉडल 2014 का मॉडल है। और ये कार हमारे पास आई है दोस्तों सस्पेंशन के काम के लिए। लेकिन इसमें मैं आपको बता दूं, इसका सस्पेंशन पहले ही किसी ने किया है, तो वो मैं आपको यहाँ पर थोड़ा ठीक से दिखा दूं, थोड़ा ध्यान से देखना आप। तो सस्पेंशन के जो फ्रंट शॉकर हैं जो यहाँ पर लगे हुए हैं, तो वो देखकर ही आपको पता लग रहा होगा कि बिल्कुल नए शॉकर लगे हुए हैं। तो सस्पेंशन का काम अभी अभी इसमें हुआ है, लेकिन काम होने के बाद में भी दोस्तों इसमें बहुत ज़्यादा खटाखट की आवाज़ें हैं। और ऑफ रोडिंग जब गाड़ी चला रहे हैं, जैसे किसी टूटी फूटी सड़क पर थोड़ा सा अगर गाड़ी जाती है तो बहुत ज़्यादा खटर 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 की आवाज़ें इस कार में आ रही हैं। और सस्पेंशन का अभी काम कराया, उसके बाद में भी ये दिक्कत है। तो ये कार जो है दोस्तों हमारे पास आई है और हम दिखाएंगे कि इसमें क्या दिक्कत है। तो जैसा कि इसमें ये जो लिंक रॉड हैं ये भी चेंज की गई हैं, आपको देखने से पता लग रहा होगा ये नई हैं। लेकिन इसमें कमी कहाँ पर है वो मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगा। तो इस वीडियो को अगर आप पूरा देखेंगे ध्यान से तब आपको पता लग जाएगा। और ये इसका सस्पेंशन के बुश वगैरह हैं, ये भी थोड़े थोड़े चटके हुए हैं, तो इनको भी हम बदल देंगे। हालांकि इनकी वजह से अभी आवाज़ नहीं है, क्योंकि बहुत ज़्यादा नहीं कटे, सिर्फ थोड़ा सा चटक गए। और दोस्तों अब मैं आपको बता दूं कि इसमें कमी कहाँ पर है और किस वजह से है। तो अभी फ्रंट लेफ़्ट साइड का जो टायर है वो भी हमने खुलवा दिया है। और अब आप ध्यान से थोड़ा देखना, तो मैं आपको यहाँ पर बताता चलूँगा कि किस वजह से दिक्कत है। इसमें सस्पेंशन का काम अभी थोड़े दिन पहले ज़रूर हुआ है, लेकिन क्या हुआ था कि जहाँ पर भी काम हुआ है तो ये शॉकर जो ये जो इसमें लगाए गए हैं कार में, तो ये बताकर लगाए गए थे कि ये शॉकर जो हैं बिल्कुल नए जैसा काम करेंगे। और ये तैयार शॉकर हैं, बहुत बढ़िया काम करते हैं। और ये आप देख सकते हैं इस पर पेंट किया हुआ है, स्टिकर लगा दिए हैं, मोनरो कंपनी का नाम लिख दिया है। जबकि ये बने हुए शॉकर हैं, जिसे कहते हैं ना कि शॉकर भरवा के लगवा देते हैं, ये उस तरह के हैं, ये तैयार किए हुए शॉकर हैं। तो ये लगाने के बाद में शॉकर के जो भी पैसे लिए हैं, ये लिंक रॉडें भी बनी हुई लगी हैं, तो ये सब में जो भी पार्ट्स लगाए हैं सारा पैसा बेकार गया और काम में बिल्कुल भी मज़ा नहीं आया। तो फाइनली दोस्तों सस्पेंशन खोलकर हमने बाहर निकाल लिया है और एक एक करके हम सभी पार्ट्स आपको चेक कराते हुए चलेंगे, तो ध्यान से देखिएगा। तो अभी दोस्तों ये शॉकर असेंबली को हम खोलकर बाहर निकाल रहे हैं और इसका शॉकर आपको चेक कराएंगे कि शॉकर की क्या कंडीशन है। तो जो लोग भी मेरी ये वीडियो देख रहे हैं और जो लोग बोलते हैं ना कि शॉकर भरकर काम कर जाता है, रिपेयर करके शॉकर चल जाता है, तो ये रिपेयर किए हुए शॉकर हैं जो मैं आपको इस वीडियो में दिखा रहा हूँ। और रिपेयर किए हुए शॉकर जो होते हैं उसमें क्या होता है, ये रिपेयर करके उसको बिल्कुल ठस बना देते हैं और शॉकर की तड़ जो है बहुत ज़्यादा बढ़ा देते हैं, तो उसकी वजह से दिक्कत आती है। तो थोड़ा ध्यान से देखिएगा, दबाओ इसको। जैसे ही दबा के छोड़ रहे हैं रॉड एकदम से बाहर की तरफ भाग रही है, थोड़ा ध्यान से देखना। दूसरे साइड से दिखाओ, तो आप थोड़ा ध्यान से देखना। आप शॉकर रॉड को जैसे ही दबा के छोड़ रहे हैं एकदम से ऊपर आ जा रही है, जबकि इसको धीरे धीरे ऊपर की तरफ आना चाहिए। तो ये क्या हुआ, अंदर से पूरी तरह से जैसे कोई स्प्रिंग लगा के इसकी तड़ बढ़ा दी गई है, इस तरह से रॉड को एकदम से बाहर फेंक दे रहा है। और इसमें वो चीज़ नहीं है जो एक सही शॉकर में होती है। और बाकी इसमें प्ले भी है, यहाँ पर साइड में आप देखना, इस साइड में प्ले भी है। तो इसीलिए ये शॉकर जो है बढ़िया काम नहीं कर रहे हैं। और गाड़ी के सस्पेंशन में आवाज़ें भी थी, सस्पेंशन बिल्कुल बेकार चल रहा था, लग ही नहीं रहा था गाड़ी में सस्पेंशन लगा हुआ है। और ये कार की दोस्तों इंजन की सर्विस भी हम कर रहे हैं। तो सबसे पहले हमने इसका खुलवाया है ऑयल फ़िल्टर और इसका एयर फ़िल्टर, तो दोनों आपको दिखा रहे हैं। ये इसका ऑयल फ़िल्टर जो है ये भी लोकल है, स्प्रे पेंट किया हुआ है, देखकर ही आपको पता लग रहा होगा। और ये महिंद्रा का लोकल फ़िल्टर है, तो ये पेंट जगह जगह पेंट के निशान भी हैं, क्योंकि बनाया गया है, ये लोकल फ़िल्टर को ओरिजिनल बनाया गया है। और ये काफ़ी सस्ता पड़ जाता है, तो इसमें दुकानदार को भी ज़्यादा मुनाफा होता है और मैकेनिक को भी। तो भाई ऐसा ना करें, किसी की भी गाड़ी के साथ खिलवाड़ ना करें, ओरिजिनल पार्ट्स का यूज़ करें ताकि गाड़ी के इंजन में नुकसान ना हो, क्योंकि इंजन में बहुत सारा पैसा लगता है। और दोस्तों ये एयर फ़िल्टर असेंबली है, इसके अंदर एयर फ़िल्टर लगा हुआ है। एयर फ़िल्टर देखकर ही आपको पता लग रहा होगा एयर फ़िल्टर की क्या कंडीशन है। तो पिछली सर्विस पे कस्टमर का बताना है कि मैंने एयर फ़िल्टर भी चेंज कराया था, लेकिन ये फ़िल्टर की कंडीशन देखकर मुझे नहीं लग रहा है कि फ़िल्टर ये शायद ही चेंज हुआ हो। बाकी मैं खोलकर आपको पूरा डिटेल में दिखाऊंगा। तो फ़िल्टर की बहुत ज़्यादा कंडीशन ख़राब है और मुझे लग रहा है कि पिछली सर्विस पे ये फ़िल्टर चेंज नहीं किया गया है। तो एयर फ़िल्टर की क्या कंडीशन निकली वो आपके सामने है। और एयर फ़िल्टर के बॉक्स के अंदर कितना सारा गंदगी पन्नी वगैरह प्लास्टिक वगैरह जमा है। और एयर फ़िल्टर ये वाकई में नहीं बदला गया है, ये तो खोलकर पता लग गया, ये कंफर्म हो गया, ये फ़िल्टर नहीं बदला गया है। और अभी चेक कर रहे हैं दोस्तों सस्पेंशन के सभी पार्ट्स। तो सस्पेंशन खोलने के बाद में दोस्तों इसके सभी पार्ट्स आराम से चेक कर पाते हैं हम। जैसे कि ये फ्रंट व्हील जॉइंट है,
तो ये बिल्कुल सही हैं और महिंद्रा के ओरिजिनल इसमें लगे हुए हैं। तो ये दोनों हमने चेक किए और आपको भी दिखा रहे हैं वीडियो में। तो ये दोनों बिल्कुल फिक्स हैं, बढ़िया कंडीशन में हैं और इनको बदलने की ज़रूरत नहीं है। एक पीस आता है 1450 रुपये का, यानी ये दोनों पीस 2900 रुपये के हो गए, 2900 के। तो ये बिल्कुल ठीक हैं। और ये जो रबर वाले जो बुश हैं ये बदले जाएंगे क्योंकि ये चटक रहे हैं और रबर का पार्ट है, तो इसको बदलना ज़रूरी होता है। तो ये सस्पेंशन की बुश किट आती है, उसके अंदर ये सभी बुश आते हैं। तो ये सभी बुश जो हैं पुराने वाले हम निकाल देंगे और नए वाले बुश इसमें लगवा देंगे। और ये फ्रंट शॉकर में जो दोस्तों फ्रंट लिंक रॉडें जो लगी हुई हैं ये भी लोकल हैं, आपको दिखा दूँ यहाँ साफ करके। तो ये लोकल लगी हुई हैं और ये बनी हुई वाली हैं, ये तैयार की हुई हैं। तो ये भी नई लगाई थी, लेकिन ये भी बिल्कुल बेकार कंडीशन में है। तो सस्पेंशन के दोनों शॉकर, दोनों फ्रंट लिंक रॉडें और दोनों शॉकर में जो स्टड किट पड़ती है जो साइड में रखे हुए हैं सभी पार्ट्स, तो ये सभी हम बदलेंगे क्योंकि स्टड किट का बदलना भी ज़रूरी है। स्टड किट भी इसमें पुरानी हो चुकी है, तो इसको भी हम बदलेंगे। तो मंगवा लेते हैं अभी नए शॉकर, नई वाली शॉकर स्टड किट, और ये कंप्लीट करके फिर हम लगाएंगे इस कार में। तो देखिए दोस्तों, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो सस्ता काम कराना पसंद करते हैं, तो कई बार सस्ता काम कराने के चक्कर में और ज़्यादा नुकसान हो जाता है। और सस्पेंशन में ये सभी पार्ट सही निकले हैं, जैसे कि इसके दोनों टायर आउट एंड दोनों रैक इनर बाल जॉइंट जो स्टीयरिंग रैक में लगे होते हैं, तो चारों पीस ये सही निकले हैं दोनों साइड के। तो ये चारों की भी कीमत अगर बताऊं मैं आपको, करीब महिंद्रा के करीब 7000 रुपये के आसपास आते हैं ये चारों। तो ये चारों ही बिल्कुल सही निकले हैं। और दोस्तों ये दोनों फ्रंट शॉकर हमने नए मंगवा लिए हैं, दोनों फ्रंट लिंक रॉडें नई मंगवा ली हैं, और दोनों शॉकर में जो स्टड किट लगती है तो ये स्टड किट भी हमने ओरिजिनल मंगवा ली है दोनों की। तो ये आगे का पूरा भी कंप्लीट जो पार्ट जो ख़राब था वो हमने सभी मंगवा लिया है। और सारा हमने लिंक रॉडें महिंद्रा की हैं, शॉकर फ्रंट गैब्रियल के ओरिजिनल हैं, और जो इसकी शॉकर स्टड किट हैं जो रबड़ वाली ये सब आइटम हैं ये भी महिंद्रा के हैं। तो ये सारे पार्ट्स हमने ओरिजिनल मंगवा लिए हैं। और गैब्रियल का शॉकर जो है दोस्तों वो भी बहुत बेहतरीन चलता है। तो मैं ज़्यादातर गैब्रियल का यूज़ करता हूँ क्योंकि थोड़ा सस्ता भी मिल जाता है, और महिंद्रा का भी यूज़ करता हूँ। तो महिंद्रा का शॉकर तो ही है ओरिजिनल, बाकी अगर आप महिंद्रा के अलावा चाहते हैं तो गैब्रियल का भी यूज़ कर सकते हैं। गैब्रियल का शॉकर बहुत अच्छा होता है और मैं गैब्रियल का ज़्यादातर यूज़ करता हूँ। तो नया वाला जो शॉकर है दोस्तों उसका प्रेशर आपको चेक करा दें। इस तरह से जब रॉड को आप दबा के छोड़ेंगे तो 3 से 4 सेकंड में ये रॉड को पूरी तरह से बाहर आना चाहिए। और पुराने वाले शॉकर में क्या हो रहा था कि उसको जैसे ही दबा के छोड़ रहे थे तो एकदम से सटाक से 1 सेकंड के अंदर पूरी रॉड बाहर आ जा रही थी, लेकिन इसमें ऐसा नहीं है। ध्यान से देखना आप ज़रा, जैसे ही रॉड को दबा के छोड़ेंगे तो 3 से 4 सेकंड का वक्त लग रहा है और इस तरह से रॉड को धीरे धीरे बाहर आना चाहिए। तो ये नया शॉकर है। और शॉकर में लगने वाले जितने भी पार्ट्स हैं दोस्तों वो इसके अंदर हम फिटिंग करवा रहे हैं। सबसे पहले हमने कॉयल स्प्रिंग की रबड़ जो है, कॉयल स्प्रिंग सीट जो कहलाती है, वो हमने लगा दी है। और उसके बाद में दोस्तों ये टेम्पर बुश है, तो ये शॉकर रॉड में इस तरह से लगाना होता है, तो ये भी हमने लगा दिया। उसके बाद में इसका कॉयल स्प्रिंग लगाना होता है, तो ये रहा इसका फ्रंट कॉयल स्प्रिंग। और कॉयल स्प्रिंग लगाने के बाद में दोस्तों इसकी कॉयल स्प्रिंग की जो सीट होती है, जो स्प्रिंग माउंटिंग भी कहलाता है ये वाला, तो स्प्रिंग माउंटिंग जो है वो अब इसके ऊपर से लगाना है। तो स्प्रिंग माउंटिंग लगाने से पहले दोस्तों इसके ऊपर जो डस्ट कवर है, जो बूट है रबड़ वाला, ये लगाना होता है। तो इसको हमने तैयार कर लिया है। इसके बाद में स्प्रिंग माउंटिंग जो है ऊपर से इस तरह से लगा दिया जाता है। तो ये शॉकर के अंदर की स्टड किट कहलाती है जो शॉकर में लगती है। और बाकी आप कंप्लीट असेंबली भी डाल सकते हैं। कंप्लीट असेंबली में सभी कुछ आता है, स्प्रिंग वगैरह, माउंटिंग वगैरह सब कुछ लगा हुआ आता है, ये कंप्लीट आता है। तो ये फ्रंट शॉकर माउंटिंग है और इसके अंदर दोस्तों इसका बेयरिंग भी लगेगा अभी। तो बेयरिंग लगाने से पहले हमने इसमें थोड़ा थोड़ा ग्रीस लगा लिया है और ये रहा इसका बेयरिंग। तो बेयरिंग के ऊपर भी हम ग्रीस लगा रहे हैं थोड़ा थोड़ा। तो सबसे लास्ट में दोस्तों इसका जो शॉकर माउंटिंग है ये लगाने के बाद में ये शॉकर जो है पूरी तरह से तैयार हो गया है। अब इसमें लगाएंगे दोस्तों इसका शॉकर का रॉड का जो नट होता है, तो ये 18 नंबर पेल का भी आता है और 19 नंबर पेल का भी आता है। तो ये जो लगा रहे हैं हम 18 नंबर का है और ये लगा के शॉकर पूरी तरह से तैयार हो चुका है। इसी हिसाब से हम दूसरा वाला शॉकर भी तैयार करेंगे जिस हिसाब से हमने वीडियो में ये वाला दिखाया है तैयार करते हुए। और दोस्तों ये रहे इसके फ्रंट बैलेंस रॉड के बुश। तो पुराने वाले जो हमने खुलवा कर निकलवा दिए हैं आपके सामने रखे हुए हैं, और ये रहे महिंद्रा के ओरिजिनल नए वाले जो कि सस्पेंशन की बुश किट में आते हैं साथ में। और ये इसकी फ्रंट लिंक रॉडें हैं महिंद्रा की ओरिजिनल। तो फाइनली दोस्तों इसके फ्रंट लोअर आर्म जो हैं, इसके चिमटे जो हैं, इसमें हमने नए वाले बुश जो कि महिंद्रा के ओरिजिनल दिए थे वो अभी लग कर आ गए हैं।
तो नए वाले बुश हमने इनमें लगवा दिए हैं और जो पुराने वाले बुश थे वो सारे निकलवा दिए हैं। तो ये सभी हमने महिंद्रा के ओरिजिनल लगवाए हैं और पार्ट्स हमने ज़्यादातर महिंद्रा की हम यूज़ करते हैं, हमारी हर एक वीडियो में आपने देखा होगा। तो ये चारों बुश जो हैं चिमटों के वो हमने चारों ही बदलवा दिए हैं, ये वाले भी, और दूसरे साइड के चिमटे का दिखाता हूँ, ये वाला। तो ये सभी बुश हमने पुराने वाले निकाल कर नए वाले लगवा दिए हैं इसमें। और ये जो व्हील जॉइंट तो दोनों देख रहे हैं आप, ये पुराने ही हैं क्योंकि ये बिल्कुल सही कंडीशन के थे और महिंद्रा के ओरिजिनल हैं। और सस्पेंशन जो है दोस्तों अभी पूरी तरह से तैयार करा दिया है हमने। जो फ्रंट शॉकर वगैरह थे वो दोनों साइड के लगवा दिए हैं, चिमटे के सारे बुश लगवा दिए हैं, लिंक रॉड इसके अंदर फिटिंग करवा दी हैं। तो दोस्तों ओरिजिनल पार्ट्स के साथ साथ क्या होता है कि अच्छे तरीके से जो इसकी सेटिंग है सस्पेंशन की वो भी करना होती है। जब ओरिजिनल पार्ट्स लग जाएगा और सेटिंग अच्छे तरीके से हो जाएगी तभी गाड़ी ठीक से चल पाती है। जैसे कि इसकी लिंक रॉडें वगैरह ये भी सब हमने ओरिजिनल मंगा कर लगाई हैं। और सस्पेंशन में दोस्तों जो पार्ट सही थे वो हमने बचा दिए हैं, लेकिन जो ख़राब थे जैसे कि ये बैलेंस रॉड का बुश है ये हमने चेंज किया है। सही कौन से थे, ये स्टीयरिंग रैक का बाल जॉइंट है अंदर का, ये सही था। ये टायर आउट एंड है, ये भी बिल्कुल सही था। तो ये दोनों साइड के सही निकले हैं। तो दोनों साइड के बिल्कुल जो सही थे हमने सब बचा दिए हैं और जो पार्ट्स ख़राब थे सस्पेंशन में वो हमने बदले हैं। तो जो लोग भी हमारे पास में कॉल करके पूछते हैं ना कि जमाल भाई हमें सस्पेंशन कराना है, कितना खर्चा आएगा, तो ये वीडियो को देखकर भी आपको थोड़ा सा आइडिया लग जाएगा कि सस्पेंशन करने का क्या तरीका होता है, कैसे क्या क्या खर्चा आता है। ये व्हील जॉइंट भी पुराने हैं जो मैंने आपको दिखाए थे। तो जो जो पार्ट सही निकले, यानी आधे से ज़्यादा पार्ट्स इसमें सही भी निकले थे, तो वो हमने पुराने लगाए हैं। तो अभी सस्पेंशन पूरी तरह से तैयार है और इसमें दोस्तों सिर्फ और सिर्फ 50% स्पेयर पार्ट्स नए वाले यूज़ हुए हैं, बाकी 50% पुराने हमने लगवा दिए थे। तो जो पुराने जो ख़राब पार्ट्स निकले हैं वो यहाँ पर साइड में रखे हुए हैं, जो कि आपको वीडियो में हम दिखा रहे हैं। और इसमें लगने वाले सभी फ़िल्टर हम महिंद्रा के ओरिजिनल यूज़ कर रहे हैं। तो अभी लगवा रहे हैं दोस्तों इसे कार के अंदर। ये जो नया वाला डीजल फ़िल्टर हमने मंगाया था, तो सारे फ़िल्टर हम कार के अंदर अभी फ़िटिंग करवा रहे हैं। तो डीजल फ़िल्टर को फिटिंग करने के बाद में दोस्तों इसके डीजल की एयर कैसे निकालना है फ़िल्टर की, वो इस वीडियो में बताएंगे। तो ये 10 नंबर का जो बोल्ट है इसको हमने लूज़ कर लिया है और इसको खोलकर पूरी तरह से बाहर निकालना है। और बाहर निकालने के बाद तभी इसकी एयर निकल पाएगी ठीक से। तो इसको बाहर निकाल दिया और फिर उसके बाद में दोस्तों डीजल की एयर निकालने के लिए इस तरह का कोई डिब्बा अगर आपके पास में हो तो वो लगा लो और उसके बाद में इस पंप को जो है इस तरह से प्रेस करो, इसको ऐसे चलाना है। जब इस पंप को आप लगातार चलाएंगे तो अभी तो इसमें क्योंकि एयर भरी हुई है तो अभी झाग आ रहे हैं इसमें, और जब तक ये झाग आते रहेंगे तब तक आपको पंप ये चलाते रहना है। और जब इसमें डीजल साफ़ आने लगेगा तभी इस पंप को रोक देना है। तो अभी आपको सामने दिख रहा होगा अभी सिर्फ झाग आ रहे हैं और अब आपको दिख रहा होगा दोस्तों ये डीजल साफ़ आने लगा। जब साफ़ डीजल आ जाता है तभी पंप को रोक देना है। और उसके बाद में 10 नंबर का जो बोल्ट हमने खोलकर निकाला था उसको वापस इस जगह पर कस देना है, लेकिन बहुत हल्की ताकत से, क्योंकि ये 10 नंबर का होता है, कई बार स्लिप भी हो जाता है। तो इसको हल्के से टाइट करना है। तो डीजल की एयर इस तरह से निकाल दी जाती है। ये इसका एयर फिल्टर का बॉक्स है, तो इसको भी हमने धोकर साफ़ कर लिया है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। और ज़्यादातर लोग क्या करते हैं सर्विस के टाइम पे इसको धोते नहीं हैं, बल्कि ऐसे ही बस कपड़ा उल्टा सीधा घुमा देते हैं इसके अंदर और कपड़े से पोंछ देते हैं और ऐसे ही लगा देते हैं। और इसको धोकर लगाने के बाद में दोस्तों जो है गाड़ी के पिकअप में काफ़ी सुधार आता है और गाड़ी बहुत हल्की चलती है और गाड़ी का एवरेज भी बढ़ जाता है। तो हमारा जो काम करने का तरीका है दोस्तों वही शायद हमारे दर्शकों को पसंद आता है और वो हमारी वीडियो को लाइक करते हैं। और फाइनली दोस्तों हम इसमें अभी इंजन में डाल रहे हैं इसका इंजन ऑयल। तो इंजन ऑयल डालने के बाद में दोस्तों ये कार के जो इंजन का जो एरिया है पूरा इंजन को भी हम वॉश करेंगे, इंजन की धुलाई भी करवाएंगे, तो वो भी आपको इस वीडियो में दिखाएंगे। और उसके लिए दोस्तों हम आगे की जो ग्रिल है जो रेडिएटर के आगे लगी होती है बम्पर में, तो वो ग्रिल हटाकर उसका एसी कंडेंसर को भी साफ़ करना है हमें। तो एसी कंडेंसर भी साफ़ करेंगे और ये वॉशिंग का वीडियो भी आपको दिखाएंगे। तो वीडियो को आप कंटिन्यू देखते रहिए।
कंडेंसर पर मार दो। तो फाइनली दोस्तों ये XUV 500 पूरी तरह से रेडी हो गई है और अभी हम आए हुए हैं इसकी टेस्ट ड्राइव पर। हम इस गाड़ी को चलाकर देख रहे हैं और अभी हम अपनी शॉप से करीब 10 किलोमीटर दूर आए हुए हैं और यहाँ से हम चलाकर देखते हैं। तो ऑलरेडी दोस्तों 10 किलोमीटर तो चलाकर देख ही चुके हैं गाड़ी को और अभी चला रहे हैं अनिल सर, क्योंकि अनिल सर ने 10 किलोमीटर चला चुके थे और अभी वापस से चला रहे हैं। तो अनिल सर आप ही बताइए कि गाड़ी, क्योंकि पहले जब आप लाए थे कैसे चल रही थी और अभी गाड़ी में कितना सुधार है, कैसा क्या है, क्योंकि आपको ही महसूस करना है और रिज़ल्ट भी आपको ही बताना है कि पहले कैसे चल रही थी और अभी कैसी चल रही है। पहले से बहुत बढ़िया है, सही चल रही है ना। और जबकि हमने आपकी गाड़ी में सस्पेंशन का जो काम किया है वो हाफ़ किया है, यानी कि आधे से ज़्यादा पार्ट्स आपके सही निकले थे गाड़ी में और जो पार्ट्स ख़राब थे सिर्फ़ और सिर्फ वही बदले गए हैं और बाकी ज़्यादातर स्पेयर पार्ट्स आपके पुराने ही काम में आ गए हैं। तो जो लोग भी हमारी ये वीडियो देख रहे हैं ना, उनको भी इस वीडियो से ये मैसेज मिल जाएगा कि जो लोग हमसे ख़र्चा पूछते हैं ना फ़ोन करके कि जमाल भाई इसमें कितना ख़र्चा लगेगा, तो गाड़ी खुलने के बाद पता लगता है कभी कभी कुछ गाड़ियों में पार्ट्स कुछ सही भी निकल आते हैं तो कम पैसों में काम हो जाता है और जिनके सारे ख़राब निकलते हैं तो उनमें ख़र्चा थोड़ा ज़्यादा लग जाता है। तो फ़िलहाल आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें। हमारे चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और घंटी वाला बटन जो है उसे ज़रूर प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।